जैसे ही विंटर सीज़न आते हैं हम सभी लोग गर्म कपड़े और सॉक्स वगैरह का इस्तेमाल करते हैं और विंटर सीज़न में धूप बहुत कम आती है और घर में अगर छोटे बच्चे हैं तो इनके कपड़े बहुत जल्दी से गंदे होते हैं, तो इन कपड़ों को सुखाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो उस केस में हम क्या करते हैं, जो हमारे पुराने सॉक्स रहते हैं इनका भी हम यूज़ कर लेते हैं, क्योंकि ठंडी के सीज़न में कितने भी गर्म कपड़े हों वो कम ही पड़ जाते हैं। तो अगर हम पुराने सॉक्स का यूज़ करते हैं और इलास्टिक इस तरह से देखिए लूज़ हो रहा है तो ये सॉक्स बिल्कुल भी टिकता नहीं है, खासकर बच्चों के लिए तो बहुत दिक्कत आती है। तो इस सॉक्स को हम कैसे यूज़ करें कि अच्छे से हम यूज़ भी कर पाएँ और बिल्कुल भी निकले ना। तो आपको कोई भी रबर बैंड ले लेना है और इसको इस तरह से देखिए सॉक्स में हमें लगा देना है। इस तरह से जब हम सॉक्स में लगा देंगे तो बिल्कुल भी ये निकलेगा नहीं और सॉक्स भी अच्छे तरीके से फिट आ जाएगा। तो इस तरह से आप विंटर सीज़न से जो है बच सकते हैं। छोटे-छोटे बच्चे हैं या फिर खुद के लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आप देख ही सकते हैं कितना अच्छे तरीके से सॉक्स जो है सेट हो चुका है। तो इसी तरह से दूसरे पैर में भी डाल देना है और इलास्टिक को लगा देना है। तो आई होप आपको ये वाला ट्रिक भी पसंद आया होगा।